Yes, students, very good morning to all of you. So yesterday we have started with the application of midpoint theorem and its kernels. Nana, anything to laugh about? Anything to laugh about? हाँ अब नहीं आप हंस रहे पिल्ले हंस रहे. सो एप्लीकेशन ऑफ midpoint theorem and its converse 8.2 exercise. I think first question we have done. Chaliye, yes. So let us start with question number second. Second question is, if we are having a quadrilateral that is rhombus, we are given ABCD a rhombus, right? And PQRS, they are the midpoints of the sides of the quadrilateral. We are given P, Q, R, and S. They are the midpoints of the sides. So two things are given: ABCD, rhombus, PQRS are the midpoints of the respective side. To prove quadrilateral that we are getting after joining the midpoints of the sides, that means we are getting it to be PQRS, we want to prove that this is a rectangle. That is, if outside there is a rhombus, then inside there will be a rectangle, right? Chaliye. So you know, when we have started the chapter quadrilateral, one quadrilateral which is known as base of all the quadrilateral, which quadrilateral? Parallelogram. Parallelogram is the base of all the quadrilateral. If we want to prove a quadrilateral, a certain type of quadrilateral, then better to prove it to be the basic quadrilateral first. That means our first target should be to prove PQRS is a parallelogram, and that too yesterday we have proved in question number first. As we know that there are so many midpoints PQRS, that means more than two midpoints, rather two, yeah, more than two, then it is the application of theorem or converse theorem. So first of all, by applying midpoint theorem we will prove that PQRS is a parallelogram. And if we want to apply midpoint theorem, we should have triangle in the figure. Here the quadrilateral is there, so one construction we will do: join AC. Now I will not repeat it. Yesterday we have done this, so I am just writing it. In this triangle ABC, we are having PQ, line joining the midpoints, parallel to AC and equal to half of AC. In triangle ABC, by applying midpoint theorem, we will get PQ parallel to AC, and PQ is equal to half of AC. And moreover, in the another triangle, that means in this triangle, if we apply midpoint theorem, what we will get? SR parallel to AC, and SR is equal to half of AC. This is third equation, this is fourth. So when we are combining these equations, so what we are getting? PQ is parallel to AC, as well as SR is parallel to AC. Lines which are parallel to same lines will parallel to one another. So this is PQ parallel to SR, and things which are equal to same things will be equal to. So when we have done the definition and the properties of a parallelogram, we did one thing, that sometimes with the help of one pair of opposite side, we can say a quadrilateral to be a parallelogram. And what is that thing? That the one pair of side, if we are taking, then that should be parallel as well as equal. If both the properties are satisfied by one pair, even then we can say that PQRS is a parallelogram. So these two things, these are giving us the fact that PQRS is a parallelogram. This is a parallelogram. Then it becomes a parallelogram, and we want to prove it to be a rectangle. हम चाहते हैं कि हम इसको rectangle बनाएं. You know, one thing we need to recall, that
we did one theorem, or you can say observation, that to prove a parallelogram to be a rectangle, we need to prove one angle to be 90 degrees. That means our target is to prove one of these angles, PQRS, one of these angles to be 90 degrees. Then it will be proved that it is a rectangle. So let us proceed further. Suppose I am taking this angle P to be my target. I am saying that I will prove this P to be 90. And you already know that whenever we need to prove one angle to be 90 degree, we take the relation of that angle with the another angle with the sum of 180. Can you tell me the relation of P with Q? Adjacent angles and adjacent, and moreover, they are the adjacent angle of a parallelogram. And adjacent angle of parallelogram are always supplementary. So we are having P plus Q is equal to 180 degree. Equation number 5. Adjacent angles of parallelogram. Okay. So if I want these P and Q, or one of them, to be 90, it means they both should be equal. If two angles, their sum is 180, when each will be 90, if both will be equal. That means what we need to prove initially, we need to prove that P is equal to Q. Now to prove P is equal to Q, I will prove the congruency of two triangles, and that I have to see that the congruency of which two triangle I should take. Listen, ध्यान से देखना. If I am taking these two adjacent angles, triangles, this one and this one, then this will be equal to this, because these two are equal, rhombus, half will be equal. P midpoint, they will be equal. But they seems to be adjacent sides of parallelogram. Parallelogram की adjacent sides नहीं equal होती. कौन सी equal होती है? Opposite. तो इसका मतलब इन दोनों की congruency इसमें बिल्कुल role play नहीं करेगी. हमें वो दो ट्राइंगल्स लेने चाहिए जिनमें पैरेललोग्राम की एक ऑपोजिट साइड आती हो. दैट मींस आई शुड टेक दिस टू ट्राइंगल्स, दिस वन एंड दिस वन, बिकॉज़ इन दिस कॉन्ग्रेंसी इफ आई एम टेकिंग दिस टू ट्राइंगल्स, देन डेफिनेटली आई विल बी हैविंग वन ऑपोजिट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम, बिकॉज़ ये पैरेललोग्राम है तो ये इसकी इक्वालिटी हो जाएगी. इफ आई एम टेकिंग एडजेसेंट ट्राइंगल, तो मेरे पास जो कॉन्ग्रेंसी में तीसरी चीज है उसके लिए प्रॉब्लम आएगी आएगी. तो बेटर टू टेक दिस ट्राइंगल सो दैट वी कैन यूज दैट इट इज अ पैरेललोग्राम. तो लेट अस प्रूव देयर कॉन्ग्रेंसी. अब आपके दिमाग में ये भी आएगा कि ये कॉन्ग्रेंसी क्यों, अभी बताती हूँ क्यों. चलिए, आई एम टेकिंग एस ए पी. याद रखना पी एस के सामने आर क्यू होना चाहिए, तो उधर से ट्राइंगल का नाम ले लो आर सी क्यू, बिकॉज वी हैव टू यूज दैट पी एस इज इक्वल टू आर क्यू. So I'm writing SP is equal to RQ. Why? ये दोनों क्यों equal हैं? Because recently we proved that PQRS is a parallelogram. Opposite sides of parallelogram. Opposite sides of parallelogram. Opposite sides of parallelogram, they are equal. And then next, if we are talking about C, this AD and BC being side of rhombus, they are equal. And I can write here, AD is equal to BC. If two sides equal, their halves will also be equal. That means half of AD is equal to half of BC. What is half of AD? AS. And what is half of BC? CQ. हमें जो चाहिए हमने वो लिख लिया, ठीक है? ठीक है? Second thing we derive. And you know P, and third thing is, again we can take like this, AB is equal to CD. Then half of AB, AP is equal to, यहाँ पे भी थोड़ी सी गलती है, CR और ये आमने सामने नहीं आ रहे, हमें CR चाहिए. तो हम ऐसा करते हैं, Q को इधर कर देते. अब हो गया, AP is equal to CR, they are corresponding. So which rule is followed? एंगल पी और क्यू तो इसमें आ ही नहीं रहे, यही तो इसका वो है, सस्पेंस है. बताती हूँ कि ये क्यों हो रहा है. सो ट्रिपल एस रूल से ट्राइंगल एस ए पी कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल क्यू सी आर. देखो, वन थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड कि हमारी इक्वालिटी पी और क्यू की चाहिए हमें, पर हम वर्किंग हमारी बाहर चल रही है. जिन दो ट्राइंगल्स की हमने कॉन्ग्रेंसी प्रूव की, पी और क्यू तो वहां पे दिख ही नहीं रहे उनमें. वाई आई एम यूजिंग दिस कॉन्ग्रेंसी एंड वाई आई एम अप्लाइंग दिस कॉन्ग्रेंसी, reason being
One given was given to me that ABCD is a rhombus and I have not used it anywhere. मैंने कहीं पे भी नहीं यूज किया कि ये रोम्बस है. तो इस कॉन्ग्रेंसी में मुझे एबीसीडी को रोम्बस यूज मैं कर सकती थी, मैंने कर लिया. अब आपके माइंड में दिस क्वेश्चन माइट बी अराइजिंग इन योर माइंड दैट व्हाट इज नीड बिहाइंड दिस, क्या जरूरत थी कि हमें इन दोनों को कॉन्ग्रेन करना पड़ा जबकि हमारा टारगेट तो पी एन क्यू थे. सबने उरी मूवी देखी हुई ना, सर्जिकल स्ट्राइक वाली, तो वहां पे भी हमने देखा उरी मूवी में भी व्हाट वी सी that when they have to target the enemy, तो उन्होंने सीधा ही जाके enemy पे जो है अपना attack नहीं किया. उन्होंने drone भेजा, फिर अपने बंदे भेजे, सारी inquiry करने के बाद वो अपने main enemy पे जो terrorist थे उनके पास पहुंचे. हमारा जो main जो दुश्मन है वो P and Q है, तो हमने इनके इनके तक पहुंचना है P और Q तक. सबसे पहले हम इनके नेबर्स तक पहुंचेंगे. लेट अस टेक इट टू बी एंगल वन और क्यू के नेबर को ले लो टू और इधर से इसके नेबर को ले लो थ्री, इसके नेबर को ले लो फोर. लेट अस टॉक टू देयर नेबर एंड थ्रू देयर नेबर वी विल रीच पी. ठीक है. एंड व्हेन आई प्रूव द कॉन्ग्रेंसी ऑफ दीज टू ट्राइंगल्स आई कम टू द फैक्ट दैट नेबर वन ऑफ एंगल पी एंड नेबर टू ऑफ एंगल क्यू दे कम्स आउट टू बी इक्वल बाय सीपीसीटी. So we are having angle 1 is equal to angle 2 by CPCT. तो एक नेबर के पास तो हम पहुंच गए. अब P का दूसरा नेबर कौन है? 3. मैंने मार्क किया 3 यहाँ पे. और Q का दूसरा नेबर 4. अब किसी तरह से मुझे 3 और 4 पे भी पहुंचना है, क्योंकि जब तक मैं नेबर्स के पास जाके इधर उधर इंक्वायरी नहीं करूंगी तो मुझे बंदे का तो पता ही नहीं चलेगा. जब आपकी पासपोर्ट की इंक्वायरी आती है तब भी आपके नेबर्स को बुला के पूछा जाता है बंदा कैसा है. ठीक है, वैसे ही बात है ये. इसकी पासपोर्ट की इंक्वायरी आई हुई है पी और क्यू की, इसलिए इसके नेबर्स के आसपास जा रहे हैं हम. ठीक है, वन और टू इक्वल हो गए. अब बात करते हैं थ्री और फोर की. फॉर अ टाइम बीइंग मैं सारी फिगर रब करने लगी हूँ. आई जस्ट वॉन्ट टू शो यू दैट वेयर पी थ्री एंड फोर लाइज. एक छोटू सा ट्राइंगल हमारे पास आया जिसमें की थ्री और फोर बैठे हुए. यहाँ पे हमारी साइड थी ए बी और यहाँ पे हमारी साइड थी बी सी. यू नो दिस ए बी इज इक्वल टू बी सी क्योंकि रोम्बस था. तो हाफ ऑफ ए बी यानी कि बी पी और बी क्यू इक्वल हो गए. ध्यान से देखना, ए बी इक्वल टू बी सी, हाफ ऑफ ए बी इज इक्वल टू हाफ ऑफ बी सी. एंड वेन इन दिस स्मॉल ट्राइंगल, इन दिस छोटू सा ट्राइंगल, इफ बी पी इज इक्वल टू बी क्यू देन व्हाट यू कैन से angle 3 is equal to angle 4. Because if in a triangle two sides equal, base angles will also be. So 3, 4. दूसरे नेबर तक भी हम पहुंच गए हैं. बड़े चलाक हैं हम, सारे नेबर से उसकी जानकारी ले रहे हैं. फिगर द्वारा बना लें एक बार. नेबर्स के थ्रू उरी की सर्जिकल स्ट्राइक करने में भी उन्होंने ऐसे ही किया था. पहले ढूंढा कि आसपास क्या है, कहाँ है, कैसे है, फिर पहुंचे थे मेन एनिमी की तरफ. क्योंकि अगर हमारा ड्रोन पकड़ा जाता तो शायद कुछ का कुछ हो जाता, पर हम नहीं पकड़े जाएंगे. हमने बड़ी चलाकी से वन को टू के और थ्री को फोर के इक्वल कर दिया. ठीक है, अब हमें अपना मेन फोकस नहीं भूलना. फोकस इज पी एंड क्यू. यू नो इफ आई आस्क यू दैट ये पी अपने नेबर वन और थ्री के साथ कैसे रिलेटेड है, 180 डिग्री से रिलेटेड है. कैसे? दे ऑल आर सिटिंग ऑन ए स्ट्रेट लाइन. वैसे भी आप देख लो हमारे नेबर जो होते हैं वो हमारे साथ साथ होते हैं. हम स्ट्रेट लाइन में हमारे घर होते हैं. हम यहाँ पे हैं, एक आंटी वो चौथी गली में रहती है, वो हमारी नेबर थोड़ा होगी. ठीक है, नेबर तो मेनली वही होते हैं जो साथ साथ होते हैं. ठीक है ना, चलिए चलिए. सो वी आर हैविंग, I am going to associate this angle P with its neighbor 1 and 3 by using the fact that they are sitting on a straight line, making straight line angles. Sum is 180. 1 plus P plus 3, this is equal to 180. Equation number of mujhe yaad nahi, maine 5 likhi hai. Theek hai? Now, how Q is related to its neighbor? Same reason. 2 plus Q plus 4. Equal to 180. Again, don't forget your target. Your target is P and Q. Now see, we are getting two equations. In these two equations, left hand side value is 180. Right hand side value is 180.
That means two sides when they are equal to the same thing, they will be equal to. वैसे भी अगर दो equations की right hand side equal है तो left भी क्या आएगी? Equal. So from 5 and 6 comparing करें अगर, we will be having 1 plus p plus 3, 2 plus q plus 4. और एंड में चाहे कोई जितने मर्जी सगे हो, एंड में सारे हमें छोड़ के चले जाते हैं, नेबर नूबर जा रहे हैं छोड़ के, देखना वन किसके इक्वल था? टू के, कट गया, सेम थिंग्स गेट कैंसिल, थ्री इक्वल टू गेट कैंसिल, व्हाट इज लेफ्ट? हमारा टारगेट यही था, क्योंकि दोनों का सम कितना है पी और क्यू का, बोलो 180. Earlier we derived this that their adjacent angle, their sum is 180. Both sum is 180, both are equal, then each will be 90 degrees. And earlier we have proved that PQRS is parallelogram, and one angle comes out to be, then what it becomes? Rectangle. Because in a parallelogram, even if a single angle becomes 90, that becomes a rectangle. Am I clear? So जो सारी प्रॉब्लम है ना, इसको 90 प्रूव करने में आएगी आपको, बाकी पैरेललोग्राम तो झट से प्रूव हो जाएगा. वी नो दैट इट इज एप्लीकेशन ऑफ द मिड पॉइंट थ्योरम, बट हाउ टू प्रूव पी टू बी 90? जस्ट गो टू इट्स नेबर, जस्ट टेक द कॉन्ग्रेंसी ऑफ द आमने सामने वाले ट्राइंगल. ये भी देखो कैसे माइंड में आएगा कि आमने सामने वाले, बिकॉज तभी हम पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी यूज कर पाएंगे. अगर एडजेसेंट लेते तो ये दोनों इक्वल नहीं होती. ठीक है, चलिए लेट अस स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 4th ऑफ द एक्सरसाइज. चलिए, ए बी सी डी इज अ ट्रेपीजियम, हमारे पास एक ट्रेपीजियम गिवन है. जैसे उसने नेमिंग करी है वैसे ही करेंगे. जैसे जैसे मुझे गिवन पता चलते जा रहे हैं ना, मैं उनको जो है चॉक आउट करके अपने गिवन में इंक्लूड करती जा रही हूँ. गिवन पहला है हमारे पास ए बी सी डी ट्रेपीजियम. Then he says, AB parallel to DC. Naturally, trapezium है तो AB parallel to DC, one pair of side parallel होगा. ठीक है? इसको मैं second given कर देती हूँ. Then he says, BD is diagonal. Make it to be diagonal. Then E is midpoint of AD. E midpoint of AD. E is a midpoint of AD. A line through A, line through E parallel to AB meeting BC at F. इसका मतलब हमें क्या गिवन है? EF parallel to AB. These all things are given. Trapezium, one pair of side parallel, E midpoint and EF parallel to AB. जो जो मुझे वो कह रहा था मैं गिवन लिखती जा रही हूँ. मुझे खुद भी अभी क्वेश्चन नहीं पता कि क्या है क्या है. देखिए आगे क्या कह रहा है. Prove that F is midpoint of BC. So what we want to prove? F is midpoint of BC. चलो सपोज हमें क्वेश्चन नहीं भी आता तो एक चीज तो हम सोच ही सकते हैं ना कि व्हेन देयर इज वन मिड पॉइंट एंड पैरेलल लाइन, एक मिड पॉइंट जहां हो वहां पे कन्वर्स लगता है कि थ्योरम कन्वर्स. और दूसरी, अगर मान लो किसी बच्चे को गिवन से नहीं पता चल रहा तो टू प्रूफ से देख लो. जब हमें मिड पॉइंट प्रूव करना होता है तब क्या लगता है? कन्वर्स, राइट ना? तो यहां से एक बात तो सब बच्चों को क्लियर हो गई कि दैट दिस क्वेश्चन इज बेस्ड ऑन कन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट थ्योरम, नॉट ऑन मिड पॉइंट थ्योरम. सबसे पहला गिवन जो है हमारे पास ई मिड पॉइंट है एडी का. कन्वर्स हो चाहे थ्योरम हो, ट्राइंगल में लगते हैं. मैं फॉर अ टाइम बीइंग इस ट्राइंगल को करने लगी हूँ ड्रॉप. देखो जरा, हमारे पास ई मिड पॉइंट ऑफ एडी है. सो लेट अस स्टार्ट विद प्रूफ. ई इज मिड पॉइंट ऑफ एडी. You know, when one midpoint is given, then converse is applied. But with one more condition, that line through that midpoint, यहाँ पे line का नाम पूरा नहीं बन रहा, मैं G इसका नाम ले लेती हूँ, G कह देती हूँ इसको.
line through this E, this midpoint, should parallel to the another side. Is EG parallel to AB? Reason being, because EF parallel to AB. Because पूरी EF अगर AB के parallel है, तो उसके रास्ते में आने वाली सारी की सारी line means AB के parallel होगी. So I'm writing EG parallel to AB. Reason being, EF parallel to AB. So two things we derived which were needed to apply converse. One is midpoint, another is parallel line. If a line is drawn through the midpoint of one side of the triangle such that it is parallel to the third side, then the point where it meets the remaining side will be dash of the remaining side, midpoint of the remaining side. This is converse. Ki ye line, बची हुई लाइन को, साइड को जहां पे जाके मीट करेगी, वो पॉइंट उस साइड का मिड पॉइंट होगा. ये मैं नहीं कह रही, ये कौन कह रहा है? कन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट थ्योरम. सो बाय कन्वर्स ऑफ मिड पॉइंट थ्योरम जी इज मिड पॉइंट ऑफ बी डी. चलो भाई, ये ट्राइंगल हुआ रब. अब आ जाओ जरा दूसरे ट्रायंगल में, क्योंकि हमारा टारगेट जी नहीं था, हमारा टारगेट था एफ. अब ये जो ई था, ई मिड पॉइंट था, ई से डायरेक्ट एफ को मिड पॉइंट प्रूव नहीं कर सकते थे हम. हमने बीच में एक ब्रिज बनाया, किसका? जी का. इस ब्रिज के थ्रू हम नदी को पार करेंगे. अगर बिना ब्रिज के नदी को पार करने लगेंगे तो शायद डूब ही जाएंगे. तो ये ब्रिज है हमारा, जी इज अ ब्रिज. थ्रू दिस विल गो थ्रू द रिवर and will reach F. Now I have removed this triangle. I am entering in another triangle named BCD. Chaliye, in triangle BCD, triangle अगर BCD की हम बात करें, तो फिर से G, अभी हमने क्या प्रूव किया? G is midpoint of BD. एक मिडपॉइंट है, दूसरा प्रूफ करना है, कन्वर्स लगेगा. पता चल चुका है हमें कि जब मिडपॉइंट प्रूफ करना होता है, एक दिया दूसरा प्रूफ करना है, तो कन्वर्स लगता है. बट दूसरी कंडीशन क्या है? उसके थ्रू आने वाली लाइन कौन सी लाइन है? नैरो मिडपॉइंट के थ्रू, जी मिडपॉइंट के थ्रू कौन सी लाइन है हमारे पास? जी के थ्रू कौन सी लाइन है? जी एफ. क्या ये सीडी के पैरेलल है? रीजन क्या है? कैसे पैरेलल है? कहाँ पता चला? कैसे पता चला? बिल्कुल ठीक. दिस लाइन जी एफ, दिस इज पैरेलल टू सी डी. साइड साइड पे रीजन देखो, ई एफ हमें एबी के पैरेलल गिवन था, इसका मतलब जी एफ भी एबी के पैरेलल हो गया. और AB किसके पैरेलल? CD के. और दो लाइनें जब सेम लाइन के पैरेलल हो जाएं, तो वो आपस में भी पैरेलल. टू थिंग्स व्हिच आर रिक्वायर्ड टू अप्लाई मिडपॉइंट थ्योरम्स कन्वर्स, वी हैव नोटिस्ड दैट G इज मिडपॉइंट एंड लाइन थ्रू G इज पैरेलल टू थर्ड साइड. एंड इफ इट हैपेंस, व्हाट कन्वर्स सेज, line drawn through the midpoint of one side which is parallel to the another side will meet the remaining side at its midpoint. So by converse of midpoint theorem, it is but obvious that dash is midpoint of dash. F is midpoint of BC. Chaliye. So this implies by converse of midpoint theorem that F is midpoint of. मैं एक चीज आपको बता दूं, ध्यान से सुनना जरा. अगर तो हम इस क्वेश्चन को ऑन द होल लें तो शायद हमें कुछ डिफिकल्ट लग सकता है, बट अगर मैं इसको, इसके दो स्टेप्स को एज ए ट्रिक अपने माइंड में रख लूं ना, तो इट विल नेवर गो एनीवेयर. सी, स्टार्टिंग विद दिस ट्रायंगल, स्टार्टिंग विद दिस मिड पॉइंट, रीचिंग एट दिस मिड पॉइंट एंड देन रीचिंग एट दिस पॉइंट. इस ट्रायंगल से शुरू किया, इसको यूज करते हुए इसको मिड पॉइंट बनाया, इसको यूज करते हुए इसको मिड पॉइंट बनाया. दिस इज अ चेन, चेन रिएक्शन जैसे आप पढ़ते हो ना केमिस्ट्री में, वैसे ही. इससे शुरू किया, इससे पहुंचे, और इससे शुरू किया, इससे. वेरी मतलब इंटरेस्टिंग लॉजिकल क्वेश्चन, यू कैन सी.
क्या करना है, कैसे करना है, जब ये सोचना हम शुरू कर देते हैं ना सहज जी, तो मैथ्स बड़ा इजी लगने लगता है, ठीक है ना। अब कुछ बच्चे कहते हैं क्यों करना है, इसका कहाँ यूज है, इसलिए करना है ताकि हमारी रीजनिंग, थिंकिंग, हमारे लॉजिक्स जो हैं वो डिवेल्प हों। कल को क्या पता धर्मेश सीबीआई में चले जाए, तो फिर ये सोचा करेगा इस केस में क्या करना है, कैसे करना है, किसको पहले पकड़ा जाए, लाइक दैट। योर रीजनिंग एंड योर लॉजिकल थिंकिंग इज वॉट दैट कैन मेक यू बेटर इन लाइफ, राइट। चलिए, सो लेट अस स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 6। सिक्स्थ क्वेश्चन वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद। सिक्स्थ क्वेश्चन भी ऐसा है ना कि मतलब जिसको करके बंदे को ना एकदम वैसे ही मजा आता है जैसे पिज्जा खा के मजा आता है बंदे को। चलिए, यस, शो दैट द लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग द मिड पॉइंट्स ऑफ द ऑपोजिट साइड्स ऑफ ए क्वाड्रिलेटरल बाइसेक्टिंग। इतनी बड़ी लाइन है कि कुछ समझ नहीं आता अगर हम इसको पढ़ना शुरू कर दें। एक चीज मैंने बीच में से उठा ली है जो कि आप भी उठा लेना। शो दैट लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग द मिड पॉइंट्स ऑफ द ऑपोजिट साइड्स ऑफ ए क्वाड्रिलेटरल। बात क्वाड्रिलेटरल की हो रही है तो पता नहीं क्या होगा, राम जाने, क्वाड्रिलेटरल तो बना ही नहीं ना, हमें आएगा कि नहीं हमें नहीं, खुद भी नहीं पता, हमने क्वाड्रिलेटरल बना लिया, ठीक है। तो जो मुझे बीच में से मिला मैंने बना लिया। देन ही सेज Joining the midpoints of the opposite sides. इसका मतलब सारी sides के midpoint भी दिए हुए हैं। Logic. Midpoints भी आ गए। धीरे धीरे जो भी information हम gather कर रहे हैं उसके accordingly we are making figure. Why this question seems to be difficult to student? Because figure is not there. And एक चीज मैं बता दूं, I am checking the test. Most of the test of AB section have been checked. अगर आप किसी theorem की figure नहीं बना के आते और आप पूरा theorem ठीक करके आते हो, don't argue with me and don't expect from me that I will give you the full marks. Half credit भी देना गलत हो जाता है। मुझे क्या पता angle 1-2 कहाँ पे है? इतनी imagination थोड़ा मैं करूँगी कि इसका 1 यहाँ पे होगा, इसका angle 2 यहाँ पे होगा। Figure बनानी पड़ती है, तो figure बना रही हूँ। Quadrilateral था, midpoint से we have made. आगे देखिए, अब तो हमें समझ नहीं पड़ेगी, जो कुछ हम कर सकते थे बीच में से, चोरी कर सकते थे, हमने कर ली बीच में से क्वेश्चन के। लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग द मिड पॉइंट्स ऑफ द ऑपोजिट साइड। अब ऑपोजिट साइड्स के मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करना है, तो बच्चे कहते हैं ये दोनों ऑपोजिट, ये ऑपोजिट साइड है, ये तो एडजेसेंट है, तो लो जी हमें प्रूफ क्या करना होगा कि ऑपोजिट साइड्स के मिड पॉइंट्स को जो ज्वाइन करके लाइन आई हैं, कौन कौन सी लाइन आई हैं, पीआर एंड एसक्यू, दे बाइसेक्ट ईच अदर। सो एक चीज तो पहले, सबसे पहले गिवन हमारे पास क्वाड्रिलेटरल है एंड मिड पॉइंट, ठीक है, और टू प्रूफ हमारा है पीआर बाइसेक्ट क्या। अब शेर के मुंह में हाथ डालना बड़ा मुश्किल होता है ना, पर अगर हम उसके आसपास जाल बिछालें तो शेर बड़ा जल्दी पकड़ा जाता है, बिछाएं इसके आसपास जाल। चलो ये देखो, ये बिछ गया जाल, हमने क्या किया इसको ट्रैप करने के लिए, वी जस्ट हैव पुट द जाल अराउंड इट। अगर इस चाल में ये फंस गया ना तो इनको बाइसेक्ट करने से कोई नहीं रोक सकता। नाउ इफ आई एम एबल टू प्रूव दैट दिस PQRS दैट आई एम स्प्रेडिंग अराउंड दिस इज अ पैरेललोग्राम, देन व्हाट इज द रिलेशन ऑफ दीस टू लाइंस विद दिस पैरेललोग्राम, दे आर डायगोनल्स, एंड व्हाट वी नो अबाउट द प्रॉपर्टी ऑफ द डायगोनल्स ऑफ द पैरेललोग्राम, फंस गया जाल में, ठीक है, तो हमें ये जाल बिछाना पड़ेगा इसके आसपास। सो वन कंस्ट्रक्शन वी हैव टू डू दैट जॉइन PQ, QR, SR and SP. Join PQ, QR, SR and SP. बहुत जरूरी है इसके आसपास जाल, ऐसे प्रूव नहीं होगा, जाल बिछाना पड़ेगा इसके आसपास। चलो आप बहुत है, हम बिछा लेंगे जाल, चलो ठीक है। चलिए अब लिखना कैसे है, अब तो बहुत आसान हो गया अभी ये क्वेश्चन, दो मिनट के लिए बीच वाली लाइनों को भूल जाओ। बाहर क्वाड्रिलेटरल है, सिंपल, ये मिड पॉइंट्स हैं, हमारा टारगेट है इसको पैरेललोग्राम प्रूव करना, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार चार मिड पॉइंट्स, कन्वर्स की थ्योरम। थ्योरम थ्योरम किस में लगती है, क्वाड्रिलेटरल में या ट्रायंगल में? ये लो जी आ गया ट्रायंगल, एक ऊपर एक नीचे, इस
ट्राइंगल में, आई एम जस्ट टेलिंग यू ओरली बिकॉज वी हैव डन इट सो मेनी टाइम्स, इस ट्राइंगल में विच टू आर मिड पॉइंट्स पी एंड क्यू, सो विच लाइन विल बी पैरेलल टू एसी, पी क्यू पैरेलल टू एसी, पी क्यू हाफ ऑफ एसी, एंड इधर से एस आर पैरेलल टू एसी, एस आर हाफ ऑफ एसी, इसका मतलब पी क्यू एंड एस आर पैरेलल एंड इक्वल. सो व्हाट इट मींस, one pair of opposite side of PQRS get parallel as well as equal, what it means, it is a parallel. mujhe nahi lagta mujhe repeat karna chahiye, bahut baar karwa diye sir, jo sab ko samajh aa raha hai kya, aise lag raha hai ki ye pahadi wadiyon mein ghoom rahe hain, samajh aa rahi hai, to iska matlab PQRS kya hai, agar ye parallelogram hai to ye lo ji jaal mein fas chuka hai ye. PQRS is a parallelogram. PR, SQ are its diagonals. And being diagonals of parallelogram, it is a, they will bisect each other. Being diagonals of, जैसे कि अगर नाइन्थ में हो तो ऑफलाइन एग्जाम देने पड़ेंगे, हम इतने मेच्योर्ड हैं, इसी तरह से अगर ये डायगनल्स हैं पैरलोग्राम के तो इनको बाइसेक्ट करना ही पड़ेगा, इट इज ऑब्लिगेशन ऑन देम दैट दे हैव टू बाइसेक्ट ईच अदर. ठीक है, सो इस क्वेश्चन का एक ट्रिक कि शेर को ऐसे नहीं पकड़ा जाएगा, उसके आसपास जाल बिछाना पड़ेगा, बिल्कुल ठीक. चलिए बाकी क्वेश्चंस अब अपने आप करना, लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट चैप्टर ट्राइंगल्स 7.4, इट्स बीन डिलीटेड फ्रॉम द सिलेबस. So only three exercises are there. जो सबसे ज्यादा मुश्किल एक्सरसाइज थी वही डिलीट हो गई. सेवन चैप्टर ही करने लगे रिवाइज. ओनली टू चैप्टर आर एक्सक्लूडेड, फिफ्थ है. हाँ कुछ और, कोई और कर लेते हैं फिर बताओ आप बच्चे. स्टूडेंट्स यही कहते होते हैं कि हमें ज्योमेट्री रिवाइज कराओ, तो मेरे को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वॉट एवर यू विल सी से आई विल. चलो पॉलिनोमियल्स शुरू कर लेते हैं, पॉलिनोमियल स्टार्ट कर देते हैं. पॉलिनोमियल्स का पेज नंबर 28. ऐसे प्रभगुन का लॉजिक ठीक है कि क्वाड्रिलेटरल में भी कॉन्ग्रेंसी रिवाइज हो गई, सर्कल में भी रिवाइज हो गई, तो अब बेटर है कि हम कोई और चैप्टर करें ज्योमेट्री से थोड़ा हटके. ठीक है, लॉजिक के साथ बात करो तो सारी दुनिया मान जाती है, अगर इधर उधर से पेज लाके कोई बात करना शुरू कर दो फिर कोई नहीं मानता होता. ठीक है ना, चलिए. सो पॉलिनोमियल्स चैप्टर नंबर सेकंड, लेट अस स्टार्ट टू रिवाइज इट. ए नॉट एक्स एन, ए वन एक्स एन माइनस वन प्लस ए टू एक्स एन माइनस टू सो ऑन ए एन एक्स टू द पावर जीरो एंड सो ऑन, पता नहीं कहां कहां तक जाएगा. दिस काइंड ऑफ एक्सप्रेशन इन विच दीज ए नॉट ए वन ए टू सो ऑन दे ऑल आर रियल नंबर्स, दे ऑल आर रियल नंबर्स एंड एक्स इज अ वेरिएबल एंड दीज रियल नंबर्स दे आर कोफिशिएंट्स ऑफ द वेरिएबल. जो भी वेरिएबल होगा ये जो रियल नंबर्स हैं वो उनके क्या होंगे, कोफिशिएंट्स होंगे. ठीक है, व्हाट अबाउट दिस एन, दिस इज अ होल नंबर, वी आर वर्किंग इन पॉलिनोमियल तो दिस इज अ होल नंबर, दिस विल नॉट बी इंटीजर नेगेटिव फ्रैक्शन कुछ भी नहीं होनी चाहिए पावर, इट शुड बी होल नंबर. एंड व्हाट यू कैन से अबाउट दिस ए नॉट, इट शुड नॉट बी इक्वल टू बाय. Why the others have not this condition? Only a naught is having this condition because if we are talking about this polynomial, this is a polynomial. Polynomial ki degree hoti hai maximum power of the variable. If I see all the variables, their power are n minus one, n minus two, and which is the biggest one? N. N is the biggest one. So what is the degree of this polynomial? Highest power kya hai? N. So degree kya hai? N. Or just पार्ट से, जिस वेरिएबल से डिग्री डिफाइन होती है उसका कोफिशिएंट
नॉन जीरो होना चाहिए। कंटिन्यू तुम्हारा ये वेरिएबल।